किसान भाई, जैसा कि आप सभी लोग को पता है कि उन्ना, होशियारपुर और भी कन्नौज और भी कई सारे जगहों पर बारिश से आलू खराब हो गया था, जहाँ पे आलू का कई सारे किसान भाइयों का आलू का जर्मिनेशन भी हुआ था और कई किसान भाइयों का आलू की जो अंकुरन था वो सड़ गया था पानी से, तो उनका जर्मिनेशन नहीं हो पाया था और कई किसान भाइयों अभी आलू नहीं लगाए थे। लेकिन हम बात कर लेते हैं उन किसान भाइयों के लिए जिन्होंने आलू लगाया था लेकिन उनका जर्मिनेशन थोड़ा बहुत हो पाया। तो उन किसान भाइयों के लिए जर्मिनेशन तो हो गया, लेकिन उसमें दिक्कत ये आ गई कि उसमें एक अजीब टाइप का पानी पिलापन उसमें लग गया। उन आलू में किसान भाइयों अजीब टाइप के उसमें थोड़ा कोकड़िया टाइप का लग गया है उसमें किसान भाइयों, जो कि आलू एकदम दिखने में ख़राब लग रहा है, जो कि आपको इमेज में दिख रहा होगा किसान भाइयों। तो मैं सभी किसान भाइयों को बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन कुछ किसान भाइयों का जिनका पानी में ही थोड़ा बहुत जर्मिनेशन जो बच गया, उसमें अधिकतर पानी होने के वजह से उसका लत्ती कुछ इस टाइप का हो गया किसान भाइयों। तो किसान भाइयों इनमें थोड़ा और इसमें दवा डालने के बाद ये सही हो सकता है, ऐसा नहीं कि ये बिल्कुल भी ख़राब हो जाएगा, फिर भी इसे सही किया जा सकता है। लेकिन किसानों के लिए सबसे बुरी खबर ये है कि पहले तो बारिश ने ही बर्बाद कर दिया और बारिश से बचने के बाद अब ये जो लग गया है इसमें थोड़ा अजीब टाइप का, तो ये थोड़ा और भी नुकसानदायक हुआ और बारिश किया, तो ये दोनों अमकी बारी किसान के लिए काफ़ी क्षतिदायक ही आलू की खेती के लिए माना जा रहा है। और भी कई सारे किसान भाई आलू की बुआई कर रहे हैं, लेकिन अब ये जो बर्बादी होने के बाद जो किसान भाई आलू का बुआई कर रहे हैं वो किसान भाई अब सोच समझ के कर रहे हैं, क्योंकि उनको भी अब अंदर डर लग गया है कि कहीं बारिश हो जाए फिर बर्बाद हो जाए। उसके बाद बारिश से अगर बच भी जाता है तो फिर अलग अलग टाइप के बारिश में जमने के बाद बीमारियाँ आने लगता है आलू में। तो उन किसान भाइयों से इतना ही अनुरोध है कि वो किसान भाइयों मौसम विभाग का जानकारी लेकर मौसम के बारे में जान ले, उसके बाद ही आलू का बुआई करे या रोपाई करे। और मौसम अच्छा है तभी आलू का रोपाई करें तो आपके लिए बेटर रहेगा, और मौसम ठीक नहीं है तो अभी आप रुके रहिए जो किसान भाई अभी तक आलू का बुआई नहीं किए हैं। और मैं यही कहना चाहूँगा मौसम को ठीक से जांच पड़ताल कर लीजिए और उसके बाद ही आलू का बुआई कीजिए। कई सारे किसान भाई अभी तक आलू का बुआई नहीं किए हैं, वो किसान भाई मौसम के लिए रुके हुए हैं। तो किसान भाइयों आज का वीडियो यही था। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए और चैनल पर न हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे खेती बाड़ी रिलेटेड ऑल वीडियो में मिलता रहता है। और हम मिलते हैं आपसे किसी अगले वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।